दिन भर सोते रहते हो। ये लो। कौन है बे? किसने मारा? अरे बेटा क्या हुआ? आप दिन भर सोते हो, मेरे साथ नहीं खेलते। अरे सॉरी बेटा, गलती हो गई, चलो हम खेलते हैं। ये घर बहुत गंदा हो गया है और पापा आराम से रील्स देख रहे हैं। ये लो। अरे बेटा क्या हुआ? दिन भर रील्स देखने से अच्छा घर की साफ सफाई करो। उठो जल्दी से, ये जल्दी से साफ करो। ठीक है बेटा, अभी करता हूँ।